हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू अमेजिंग एंड्रॉयड। आज मैं आपके लिए 25,000 के आसपास एक गेमिंग पीसी बिल्ड करूँगा। यह बिल्ड बहुत अच्छा होने वाला है और ये मेरा पहला बिल्ड है। इस बिल्ड में हम कोई भी AAA टाइटल्स मीडियम सेटिंग पे आराम से खेल सकते हैं। इस बिल्ड में हमने ग्राफिक कार्ड थोड़ा लो लिया है, बट हमने बाकी सब चीज़ों को ध्यान में रखते हुए उन सब चीज़ों का भी ब्रांडेड प्रोडक्ट इस्तेमाल करा है। इसमें सारी चीज़ें ब्रांडेड है और अगर आपको ये लगता है कि आप ग्राफिक कार्ड बहुत बढ़िया ले लें और बाकी चीज़ आपकी लो है तो आप गेमिंग करना भूल जाएं, क्योंकि आपको ये जानकर हैरानी होगी कि अगर आपका प्रोसेसर, रैम और बाकी चीज़ें इक्वल नहीं है तब आपकी गेम अच्छी तरह रन नहीं होगी और आपको जितना मज़ा अपने ग्राफिक कार्ड में लेना चाहिए आप उतना मज़ा नहीं ले पाएंगे। तो हमने इसमें प्रोसेसर, रैम, GPU सब बढ़िया लगाकर अपनी पूरी पावर कंज्यूम करने की कोशिश करी है। तो चलिए अपना बिना टाइम वेस्ट करें हम अपने बिल्ड की तरफ चलते हैं। तो सबसे पहले हम प्रोसेसर की बात करते हैं। प्रोसेसर में मैंने AMD की तरफ से A8 7600 कावेरी क्वाड कोर 3.8 GHz सॉकेट FM2+ डेस्कटॉप प्रोसेसर सेलेक्ट करा है। यह प्रोसेसर बहुत पावरफुल है। इसका प्राइस 6000 के आसपास है। अमेज़ॉन पर यह बहुत ज़्यादा बिकता है और होगी कि इसकी परफॉर्मेंस i3 से कई हद तक ज़्यादा है। तो चलिए हम अपने दूसरे कंपोनेंट की तरफ चलते हैं। हमारा दूसरा कंपोनेंट मदरबोर्ड है। मदरबोर्ड में मैंने आसूस की तरफ से A68HMK DDR3 FM2+ सॉकेट मदरबोर्ड सेलेक्ट करा है। अमेज़ॉन पर इसका प्राइस 3000 के आसपास है। 6 सेंटीमीटर इसकी हाइट है, 30 सेंटीमीटर इसकी विड्थ है। इस कंप्यूटर मेमोरी टाइप इसकी DDR3 SD रैम है। नंबर ऑफ USB पोर्ट्स 2 हैं और ये एक अच्छा मदरबोर्ड है। जहाँ तक मुझे लगता है आप इसमें ज़्यादातर यूज़ होने वाले प्रोसेसर्स लगा सकते हैं। हम अपने थर्ड कंपोनेंट की तरफ आगे बढ़ते हैं। हमारा थर्ड कंपोनेंट है मेन कंपोनेंट GPU। हमने GPU में NVIDIA की तरफ से गीगाबाइट GeForce GT 1030 64 बिट सेलेक्ट करा है। इसका प्राइस अमेज़ॉन पर 6000 के आसपास है। यह एक पास्कल सीरीज़ का ग्राफिक कार्ड है। इसमें 384 CUDA कोर्स, 2GB DDR5 मेमोरी साइज़, 1228 MHz बेस क्लॉक, 1468 MHz बूस्ट क्लॉक, 64 बिट मेमोरी इंटरफेरेंस, 48 Gbps इसकी बैंडविड्थ है। TDP इसकी 30 वॉट है और अमेज़ॉन पे आप इसे 6000 के आसपास देखेंगे। ये ग्राफिक कार्ड GTX 750 Ti से अच्छी परफॉर्मेंस तो नहीं देगा, बट उससे 1-2 FPS ही कम देगा। मेरे हिसाब से अगर आप GTX 1070 Ti में अपने ज़्यादा पैसे ना खर्चे, आप इसे परचेज़ कीजिए, आपको परफॉर्मेंस में ज़्यादा फ़र्क नहीं आएगा। और वैसे भी AMD का A8 7600 प्रोसेसर और GT 1030 को कॉम्बिनेशन GTX 1050 Ti तक की परफॉर्मेंस आपको देगा। यह प्रोसेसर और GPU मिलकर आपको बहुत तगड़ी परफॉर्मेंस देने वाले हैं। आप इसके कॉम्बिनेशन में टॉम क्लैंसी द डिवीज़न, मास इफेक्ट, एंड्रोमेडा, बैटलफील्ड 1, ड्यूज एक्स, मैनकाइंड डिवाइडेड, फॉर ऑनर, राइज ऑफ टॉम रेडर, GTA 5, विचार 3, डूम, फार क्राई प्रीमल, वॉच डॉग्स 2 जैसे हैवी टाइटल्स मीडियम सेटिंग्स पर 30 अबव FPS खेल सकते हैं। मैं आपको बता दूं कि जितने भी गेमिंग कंसोल्स हैं लाइक PS4, Xbox One, Xbox 360, PlayStation 3, ये सारे कंसोल आपको 30 FPS पर गेम चला के देते हैं। आप देख भी सकते हैं YouTube पे ये सारे कंसोल 30 FPS के आसपास, 30 FPS से ज़्यादा नहीं, उससे कम ही, उसके आसपास ही FPS देते हैं। बट आप इस ग्राफिक कार्ड और इस प्रोसेसर के कॉम्बिनेशन से 40-50 FPS तक एक गेम को प्ले कर सकेंगे। तो चलिए अब हम अपने फोर्थ कंपोनेंट की तरफ आगे बढ़ते हैं।
हमारा फोर्थ कंपोनेंट है हार्ड डिस्क। हार्ड डिस्क में मैंने WD ब्लू डेस्कटॉप 1 TB इंटरनल हार्ड ड्राइव सेलेक्ट करी है। इसका प्राइस 3000 के आसपास है। यह अमेज़ॉन पे बेस्ट सेलर है। चलते हैं रैम की तरफ। रैम में मैंने 4 GB DDR3 की डॉल्जिक्स रैम सेलेक्ट करी है। इसका प्राइस 1000 के आसपास है। अगर आपको और भी ज़्यादा गेमिंग परफॉर्मेंस चाहिए तो आप ऐसी ही 2 रैम लगा लीजिए, बट वो थोड़ा सा बजट ज़्यादा हो जाएगा। हमारा अगला कंपोनेंट है SMPS में मैंने कॉर्सर का VS450 वॉट पावर सप्लायर सेलेक्ट करा है। इसका प्राइस 3000 के आसपास है। अब हमारा 7th कंपोनेंट है कैबिनेट में मैंने BBC गेमिंग कैबिनेट विदाउट SMPS 8801 सेलेक्ट करा है। इसका प्राइस अमेज़ॉन पर 2500 के आसपास है। आप इस वीडियो को अभी देख रहे हैं, हो सकता है जो भी मैंने अब तक कंपोनेंट्स बताए हैं उनका प्राइस कम भी हो सकता है या ज़्यादा भी हो सकता है। सॉरी, वो इस पर निर्भर करता है कि आप वीडियो कब देख रहे हैं। PC आपको PS4, PS3, Xbox One, Xbox 360 सबसे बढ़िया परफॉर्मेंस देने वाला है। यह एक कंसोल किलर होने वाला है। थैंक यू गाइस।